आपको ओखा से रामेश्वरम जाना है तो एक ट्रेन है जो वीक में एक बार चलती है। ट्रेन नंबर है 16734 जो ओखा से सुबह 8:40 बजे ट्यूसडे को चलती है और थर्सडे रात को 7:30 पर रामेश्वरम पहुंचती है। इसमें स्लीपर क्लास, AC 3 टियर, AC 2 टियर और फर्स्ट AC कोच है, जिसका फेयर मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। आप IRKTC ऐप से टिकट बुक कर सकते हो। आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूले।